हेलमेट यार यार आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है अपने बेवो पर। तो चलते हैं, अभी आगे निकलते हैं। काफ़ी टाइम से बेवो को थोड़ा काम नहीं कराया था, वॉशिंग वगैरह नहीं करा रखी। देख रहा हूँ कितनी मतलब डर्टी हो रखी है, बहुत गंदी सी लग रही है। अब अमन को मैं बोलता हूँ कि धुलवा लिया अगर, अब नहीं सुनता है। तो चलो गाइस चलते हैं अभी आगे। और केशव का कॉल आ रहा था मेरे पास। केशव मेरे को काफ़ी टाइम से बुला रहा है कि अमन भाई मेरे को लेने आ जाओ सुबह से, क्योंकि उसकी बाइक जो है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो रही। तो घर पे ही है वो, सुबह से बोर हो रहा है कि मैंने ब्लॉग शूट कर रहा है तो लेने आ जाओ। अभी मैं उसको लेने जा रहा हूँ निरस्ती। तो है गाइस, कैसे आप लोग आए हो? सब बढ़िया होगा, फिट एंड फाइन होगा, ऑलवेज बैल हो गया। तो गाइस सिनेरियो कुछ ऐसा है, अभी मैं जा रहा हूँ केशव को लेने। और आज के सीन का मैंने कुछ सोचा नहीं था कि मैंने करना क्या है। मैं ओनली कैमरा उठाता हूँ, मेरे को कहीं कोई बुला लेता है, मैं कैमरा उठाता हूँ, चल देता हूँ। जो भी सीन होता है मेरे साथ में फिर रिकॉर्ड करके फिर वो मेरे वही कंटेंट बनता है। तो अभी मैं सिर्फ केशव को लेने जा रहा हूँ, मेरे बाकी कोई और सीन नहीं है। दूसरा यार आरएस की जगह आजकल स्कूटी पर ब्लॉग हो रहे हैं, तो आरएस जो अब से ब्लॉग में नहीं आने वाली है। मेरे साथ ना 2 दिन से मतलब इतना गंदा सीन हो रहा है। कल मैंने मतलब जो दलीप के मतलब बर्थडे की वीडियो शूट की थी वो सारी की सारी जो थी डिलीट हो गई है। कसम से इतना मूड ख़राब हो रहा है ना, बार बार यही सीन हो जा रहा है। कभी माइक अडेप्टर जो था वो सेट नहीं बैठ रहा, तो कभी माइक सेट नहीं बैठ रहा है, तो कभी कभी वीडियो फुटेज डिलीट हो जा रही है, कभी कभी SD कार्ड एरर मार जा रहा है। ऐसे ऐसी प्रॉब्लम आ रही ना, कसम से यार मन एक तरह से ऐसा लग रहा है कि ब्लॉगिंग छोड़ दूँ यार। पर ये है कि यार मैंने एक बार सोची थी, मैंने कसम खा रखी, मतलब घर वालों से भी टाइम ले रखा है, घर वालों से पैसे तक ले रखे हैं। अब यार करना है तो करना है। अब आप लोग भी है, आप लोग ऐसा मतलब इतना गंदा रिस्पॉन्स दे रहे हो ना कसम से वीडियो पे, यार क्या हो गया है? सारी की सारी मतलब पूरी दुनिया हिला दी आप लोगों ने मेरी। प्लीज़ यार ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही बोल रहा हूँ कि एक बार सपोर्ट कर दो यार, कुछ नहीं जाता। आपको 2 से 3 मिनट निकाल के वीडियो 2-3 मिनट भी देख लोगे तो कुछ नहीं जाएगा यार। तो अभी मैं केशव को देखता हूँ कहाँ मिलता है यार, कहाँ वहीं से उठाता हूँ। पता नहीं कहाँ रह गया यार ये, जल्दी आ जाए। कहाँ रह गया? स्कूटी में भी तेल नहीं है यार। आ तो क्या, आजा, कब से वेट कर रहा हूँ तेरा। शोकआउट का आ रहा है क्या? शोकआउट का आ रहा है क्या? सो ही रहा था। चला, कब से बोल रहा हूँ आजा आजा, चलने घूमने के लिए कहीं। चला, कहाँ जाना है? चलो फिर कहीं चलते हैं यार आज। थारी साइड? चलो सीधे चल रहे हैं। चल फिर यार थारी साइड चल रहे हैं आज। तो आज थारी साइड का एक राउंड मार के आते हैं, फिर देखते हैं। तो कैसे यार प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा यार सपोर्ट करो, बस इतना बोल रहा हूँ। जिस बंदे ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी चैनल सब्सक्राइब कर लो। और जैसी वीडियो आती है यार वीडियो वॉच कर लिया करो। और मेरे को टाइमिंग बता दो, मैं किस टाइम पे जो है ब्लॉग जो है मतलब वीडियो जो है अपलोड करूँ। आप अगर मेरे को बता दोगे एग्जैक्ट वही टाइम मैं फिक्स कर लूँगा कि मुझे इस टाइम तक ब्लॉग डालना है तो डालना है, तो उसी टाइम पर आपको ब्लॉग प्रोवाइड करूँगा। तो आप प्लीज़ यार यही बोल रहा हूँ कि सपोर्ट करते रहो। तो यार बेबो को तो मैं लेके जा रहा हूँ, मगर उसमें ऑयल नहीं है, तेल का कुछ पता नहीं कब धोखा दे जाए। फिलहाल मैं इतना ही सोच रहा हूँ कि बस धोखा ना दे, जल्दी जल्दी ब्लॉग शूट होने के बाद वापस आ जाए। एंड गाइस आपको मेरी आवाज़ में थोड़ा से चेंजेस लग रहे होंगे, क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ऐसी हो रही है ना, मतलब कोल्ड वगैरह हो रखा है और क्या नाम जुकाम हो रही है, इस वजह से नाक से थोड़ी प्रॉब्लम सी आ रही, बोलने में थोड़ा अजीब सा लग रहा है मेरे को। और दूसरा मूड, जब तबीयत ख़राब हो तो मूड ऑटोमेटिकली जो है वो ख़राब हो जाता है। और ब्लॉगिंग वाले बंदे का तो ऐसे ही होता है, अगर तबीयत ख़राब हो फिर ब्लॉग शूट करने का मन नहीं करता है। तो यार आप सोच ही सकते हो मैं इतना मतलब कुछ कर रहा हूँ यार, आप बस सपोर्ट नहीं कर रहे हो, वो चीज़ें गलत हैं यार। मेरे को हर्ट होता है, पता है मेरे को हर्ट इतना हो रहा है। दलीप का चैनल जो है वो भी मतलब ऐसे ही हो रहा है, उसमें व्यूज़ कमा रहे, उसको भी इतना हर्ट होता है, मेरे को इतना हर्ट होता है यार। आप लोग जैसे सपोर्ट कर रहे थे स्टार्टिंग में वैसे करो, तो मेरे को इतना अच्छा लग रहा था ना स्टार्टिंग में कि हाँ यार मेरे साथ अच्छा हो रहा है। आज फिर इतना बैड, मतलब ऐसी बैड वाली वाइब आ रही ना कि यार कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। प्लीज़ यार पहले जैसा सपोर्ट बना दो एक बार फिर से, तो यार तुम्हारा भाई जो है फिर से मतलब अपने पैरों पर खड़ा होने वाली हिम्मत रखेगा कि हाँ मैं कुछ कर सकूँगा। तो यार प्लीज़ इतना ही बोल रहा हूँ, पहले जैसा सपोर्ट दिखा दो गाइस।
तो अभी चलता हूँ फिर मतलब थारी। गाइस अपन लोग एंटर हो चुके हैं थारी में। अभी यहाँ से 1 किलोमीटर का एरिया और रह गया है। अभी केशव कह रहा है कि थोड़ा सा आगे और चलना है, इसको कुछ काम होगा वहाँ पर, तो अभी चलते हैं। इसका कोई फ्रेंड वगैरह रहता है, उससे मिल के आते हैं। गाइस पहुँच तो चुके हैं थारी। अबे यार केशव कितनी दूर है तेरे फ्रेंड का घर? अरे थोड़ी सी दूर आ गया, 2-3 किलोमीटर। तो चल रहे हैं यार अभी, तो मजा आएगा घूमने में, अंदर चलेंगे आज भी। चल घूम ही लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। अरे एमी भाई मुझे लगा किसी ने गाली दी यार पीछे। गाली दी? 1 मिनट, भैंस की आँख। हाँ भैया क्या हुआ? हेलमेट उतार मेरे। हेलमेट? अरे यार, अबे कौन? अरे यार मैं कौन है यार? अरे भैया गाली तो मत दो यार। अरे गाली की बात है, मैं क्या दोस्त है मेरा तरुण है, मुझे ऐसा लगा ना। अच्छा कोई दिक्कत नहीं यार, ऐसा गाली वाली मत दो यार, हम भी जा रहे थे थारी यार। तू वही क्या कर लेगा यार, ये तो बताओ यार गाली तो मत दो यार। मत दो यार, तुम गाली दे रहे हैं। अरे हम तो कर क्या नॉर्मल लेगा तू, ये तो नॉर्मल से बता। जा रहे हैं हम। कैसे घूम रहा है तू इधर? अरे दो, ये इसका कोई फ्रेंड है, वहीं जा रहे थे। दोस्त के घर पे आए थे मेरे यार आज घूमने के लिए। मैंने कहा खाली है तो थारी घूम लेते हैं थोड़ा। क्या करना है भाई? कुछ नहीं कर रहे हैं यार भाई। अरे मैं क्या वैसे थाने में क्या करने जा रहे हो वैसे? अरे कोई फ्रेंड है इसका, तो उसने बुला रखा था। अच्छा उसको तो जानते हो क्या? मेरे को लगा यार किसी ने गाली। उसका हैप्पी हैप्पी? हैप्पी रहता है उधर गुरुद्वारे के साइड। अच्छा हाँ हैप्पी है। हाँ उससे मिलने के लिए जा रहे थे यार आज। अच्छा अच्छा। मैंने कहा आज खा लिया तो थोड़ी थारी की गेड़ियाँ मारने को। बदमाशी मत करो, बदमाशी नहीं चलेगी भाई यहाँ। यार बदमाशी काम तो खाली हमारा मोटो ब्लॉगिंग का काम है, अगर बदमाशी करेंगे तो भाई साहब फिर तो वो कभी नहीं उठने वाले, आपको खुद पता है। हम सोच रहे बदमाशी कर रहे हो आप, तो आप ऐसे जा रहे हो यार, देख रहे मोड़ उड़ भी है ना यहाँ पे, देखो जरा थोड़ा हॉर्न वॉर्न बजा के निकला करो यार, से सही थोड़ी है यार, मैं बकचोदी हो जाएगी ऐसे। अरे यार आराम से जा रहे हैं। हम तो आराम से जा रहे थे, तो नॉर्मल स्पीड पे आप लोगों ने देखा ही था। लगता है यार थोड़ा देख लिया करो थोड़ा। कोई दिक्कत नहीं भैया, पर यार ऐसे गाली देना गलत है ना, आप लोग गाली दे रहे हो डायरेक्टली। गाली की भाई देखो थोड़ा आप चला करो रोड पे यार, ये थोड़ी के बेंच तुम यार पूरी, तुम तो बदमाशी की तरह चल रहे हो पूरा बेंच, रोड घेर के यहाँ से यार साइड में चलने थे। साइड की बात नहीं, बड़ा मोड़ उड़ में देख के चला करो यार थोड़ा यार, ये थोड़ी के तुम बेंच पूरा टोर दिखाओगे अपने यहाँ पे यार। ये टोर वाली तो बात ही नहीं हुई है, आप लोग तो मतलब सीधे ऐसे हो रहे हो यार, आप मारोगे। हॉर्न बजा लिया करो, मारने की बात नहीं है भाई, ये ऐड क्यों रहा भाई? भाई नहीं ये बात यार देखो, ये तो इनडायरेक्टली मतलब एक तरह से अपने आप पंगे लेने वाली बात कौन हुई। बोल रहा पहले बताएगा मुझे? मानने की बात होगी इसमें यार मैं तो मैं तो जा रहा हूँ, आप लोगों ने पीछे से गाली दी, मैं तब जाकर रुका, मुझे लगा कोई होगा। तो बदमाशी तरह जा रहे हो तुम तो पूरी रोड घेर के यार। अरे यार साइड में साइड की बात नहीं है भाई यार, थोड़ा देख लिया करो, यहाँ पे लोग उधर से आती हैं, गाड़ी तेज आती है, मोड़ है यहाँ पे यार, और तुम मानने की बात करो, मानने की बात किसने निकाली भाई, देख लो यार तुम ही कर रहे हो मारने का, तो हमने तो थोड़ी ना होता है यार। अब यार तुम अपने एरिया में ऐसे बोल रहे हो। अपने एरिया की बात नहीं होती है भाई, हम सभी कहीं भी मोड़ में जाए भैया, बंदा थोड़ा देख दुख के जाता है। चलो भाई यार गलती होगी कि हमने हॉर्न नहीं बजाया। हॉर्न वॉर्न बजा के निकला करो यहाँ से यार, ये थोड़ी है यार बकचोदी होगी यहाँ पे बिल्कुल भी। कुछ नहीं यार बताओ यार, हॉर्न वॉर्न बजाते नहीं यार, ये थोड़ी है यार, वो थोड़ी बर्बादी करते हैं ऐसी तो यार ये तो आपने आप पंगे लेने वाली बात हुई, हम तो खाली जा रहे हैं। अरे नहीं जाने की बात नहीं है भाई, देखो सब लोग निकलते हैं यहाँ से, और देखो हॉर्न बजा रहे हैं, वो निकलना है यहाँ से, तो थोड़ा आराम से यार, ये थोड़ी होता है। लगवा रखे हैं देख रोड्स पे, जो बड़े बड़े होते हैं भाई यार देखो उन्होंने अभी सुनो, वो गई भाई बाइक से, उन्होंने भी तो नहीं मारे हॉर्न बजाया उन्होंने, वहाँ पे हॉर्न बजाया यार, ये थोड़ी यार। और ये आया, ये भाई आया, इसने भी थोड़ी ना बजाया वो बंदा हॉर्न बजा रहा है वहाँ से यार, ये नहीं कि तुम तो यार भैया अब क्या करना, अब हम जाएं या फिर आप लोगों ने लड़ाई करनी है? लड़ाई की बात भाई फालतू की बात मत करो, यहाँ पे लड़ाई उड़ाई सोच रहे हैं, फिर लड़ाई तगड़ी हो जाएगी फिर। यार लड़ाई काहे की तगड़ी यार, लड़ाई किस बात की यार? लड़ाई हम तो ये समझा रहे हैं, बस तुम्हें समझा सकते हैं कि थोड़ा यार हिसाब से चला करो। चलो कोई नहीं भाई, नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखेंगे, सॉरी यार। अरे यार अमन भाई देख रहे हो, बिना बात के पंगे लेते हैं यार, ये खाली अबे वही बात देना पता, दूसरे के एरिया में हार गए हैं, कुछ बोल नहीं सकते हम। क्या यार, चलो आएंगे ना किसी टाइम, पता कोई ना कोई दिक्कत नहीं, पिरोमंदारा में तो मिलते हैं। ये लड़का था, उसको तो मैंने कहीं देखा यार पिरोमंदारा में, जो मतलब ये लड़का नहीं था जो ज्यादा बोल रहा था, जिसने स्टार्टिंग में गाली दी, गाली इसने दी थी ना वाइट शर्ट वाले ने, फालतू बोल रहा था। हाँ तो इस लड़के को मैंने कई बार पिरोमंदारा में देखा है, ब्लैक कलर की स्प्लेंडर से आता है, जैसे तुम स्प्लेंडर भी थोड़ी मोटिवेट कर रखी है यार, देख रहा बिना बात के, अबे स्टार्टिंग में गाली दे रहे हैं। अबे बिना बात के हम देख रहे हैं, आराम से जाते दोनों यार। हाँ यार आज है मतलब भाई इनकी यार। चल कोई नहीं भाई, टाइम तो अच्छे आता है कोई नहीं, हमारा टाइम नहीं था आज, और देख रहा 4-5 थे हम, 2 थे, कहाँ तक लड़ लेते यार। अरे कोई बात नहीं, इनको फिर अंदर आंदर बम बनाएंगे ना, इनका ऐसा जिंदगी भर याद रखेंगे, कोई लड़के मिले थे ना। अच्छा चल कोई नहीं है।
एमी भाई अपने गांव में घूमने का अलग ही मजा आता है ना, अलग ही फील यार। अबे यार पता है मुझे ना मतलब यहाँ के कैसा लगता है जैसे मैं अपने गाँव, मतलब मेरा गाँव है ना हाँ। ठाकुरदास साइड, हाँ। मुझे उस टाइप का लगता है यहाँ क्या, क्योंकि यहाँ चारों तरफ खेत है ना, प्लेन। चारों तरफ हरियाली। चलो अभी जंगल में घूम के आती हूँ, मैं आपको जंगल अच्छा एक काम करते हैं, जंगल चलते हैं यार। सारा जंगल है, काफी टाइम हो गया यार। उधर बांसी साइड ना, अबे बेटा उधर बाघ वगैरह भी आ रखा है। अरे हाँ यार, आजकल बाघ का सीन भी चल रहा है थोड़ा। ये देखो, ये गाँव में देखने के लिए नॉर्मल। तूने कभी गाय चराई है, भैंसे चराई है? ना यार, मैंने चराई है। सही में मैंने बहुत चराई। मजाक तो नहीं कर रहा तू? हाँ मैंने चराई है भाई, पूरे दिन। अरे भाई, कभी ऐसा टाइम था कि मैंने गाय भी चराई है भाई। मुझे तो ज़्यादा अंदर तक भी तू ही लेके जा रहा है, मैं इतना घूमता ही नहीं हूँ यार मेरे तो दोस्त लोग रहते हैं ना, इसलिए आना। अबे मुझे पता है यहाँ के पिरमदारा घूमने से अच्छा ना मेरे को लगता है पहाड़ का। हाँ यार एमी भाई, ये बात राइट बोली आपने, पहाड़ में तो अलग ही फील आता है। अब पहाड़ की राइड का मैंने बोल तो रखा इतने लड़कों को, अब देखते हैं कोई जाएगा नहीं जाएगा। नेक्स्ट 1-2 महीने बाद जब मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा उसके बाद सीधा पहाड़ की राइड स्टार्ट करनी है। और तू चलेगा तुझे ही बोलूँगा मैं। हाँ चलेंगे। और हो सकता है जब तक यार भगवान की कृपा रही और साथ के मतलब मेरी पब्लिक ने सपोर्ट बनाए रखा, अच्छा कर दिया, तो देख बाइक भी मैं निकाल ही लूँगा। बस भगवान से बस यही प्रे करता हूँ कि मेरे मतलब जो है चैनल जल्दी ग्रो हो जाए। और अपने जो लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं उनसे ही बोल रहा हूँ कि यार जल्दी वीडियो वायरल करा दो। बस आपका भाई एक स्पोर्ट्स बाइक ले आएगा अपने लिए खुद की। तो भाई देख रहे हो सामने ट्रैक्टर, भाई मेरी फेवरेट चीज़ है भाई। हाँ, चलाने में बड़ा मजा आता है। बहुत भाई आता है कसम से, मैंने बड़ा चलाया यार। इतना मेरे को मतलब मेरे घर पे नहीं है, जब भी चाचा लोग लेकर आते हैं ना, मैं चाचा लोगों के यहाँ जाता हूँ तो मैं तो सीख रहा हूँ यार, दबा के चलाता हूँ। मैं तो भी सीख रहा हूँ। ठीक है, वो अभी चलते हैं थारी की साइड। देख वहाँ से स्टार्ट होने वाला जंगल दिख रहा है। तो सामने जंगल है यार, पूरा घना जंगल है भाई। पूरा घना जंगल है। आज इस टाइम पे तो नहीं इस टाइम पे अरे यार दोस्त घर पे नहीं है, वो ग्राउंड में जा रखे, ग्राउंड में चलते हुए। इस टाइम पे मैं कह रहा हूँ शेर वगैरह तो नहीं मिलेगा भाई। अरे नहीं मिलेगा यार, उनका ग्राउंड है, खेलते हैं वहाँ। चल रहे हैं फिर देखते हैं। तो भाई अपन लोग चलते हैं थारी के जंगल में। अभी थारी के जंगल देख के आते हैं मस्त सा। तो अब बस शेर वगैरह ना मिले। फील आया नहीं यार, मैं एंकर है। हाँ, अब जाके मेरा थोड़ा मूड सेटअप हुआ है यहीं से। डाल दे। ये हाँ। अबे तू एक बात बता, तू ये जंगल घुमाने लगा है ऑफ रोडिंग कराने? ऑफरोडिंग करते हैं आज भी, चल। स्कूटी से कहाँ ऑफ रोडिंग होती है ऑफरोडिंग पे आते हो। स्कूटी से कहाँ ऑफ रोडिंग होती है मेरे भाई? अरे रे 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 भाई, कसम से अगर डिसबैलेंस में ना गिर जाएंगे साले, दांत निकल जाएंगे। अबे इधर थोड़ी है रास्ता। जब मैं आया था कभी तो उस टाइम से उधर से होता था। उधर से भी होगा यार, उधर से भी है, होगा नहीं है उधर से भी रास्ता। ये रहा ना, देख रहा ऑफ रोडिंग ये पूरी भाई है। अभी तो जंगल बाकी है पूरा। चल कोई, व्यू आने वाला है। ये देख सामने भैंस क्या है, इधर को रात में वो घुस गया ना तो उसकी फटके चार हो जाएगी। हाँ भाई, हमारे उधर के लड़के मैंने फिर उधर रहे, हाँ उधर जाएंगे जंगल में। सही कह रहा है। अरे रे रे, अबे यार स्कूटी भाई, बस बड़े गड्ढे हैं। स्कूटी का कुछ ना हो भाई, स्कूटी का नुकसान ना है। सबसे ज़्यादा इस स्कूटी ने मेरा सपोर्ट किया है, क्योंकि हर जगह ब्लॉगिंग के लिए अगर बाइक ख़राब होती है ना तो इसने आज तक कभी धोखा नहीं दिया, इतना मैं मानता हूँ। तो इसलिए इससे थोड़ा प्यार सा है, तो इसमें कभी नुकसान ना हो, बस इतना ही चाहूँगा। कहाँ है यार ग्राउंड? कभी नहीं होगा, थोड़ा सा दूर हो रहा है बस, आगे ग्राउंड है। मीटअप अपने दोस्त से। तो अभी चलते हैं कि सबके दोस्तों से मिलने। बोल नहीं पा रहा, देख रहा है मन बोल। क्या ले छोड़ो भाई, थक गया लड़का लग रहा है। प्यास लग रही है तो पानी क्यों नहीं पिया? कहाँ जा रहा पानी पी के मर जाऊंगा है? तो गाइस अभी जो है मतलब अपनी स्कूटी के अंदर तेल ख़त्म हो गया। अभी हैप्पी को हम भेज रहे हैं तेल लेने के लिए। तो हैप्पी एक काम कर भाई, तेल डला के ले आएगा, थोड़ा बहुत स्कूटी की डिग्गी खोल लेगा। पहले एक काम कर, स्कूटी की डिग्गी खोल के दिखा। कभी स्कूटी की डिग्गी खोलता रहे। अबे माँ तो नहीं करना साले, पूरा फाड़ेगा तू। इससे चाबी नहीं निकली है भाई, तेल का डलाएगा ये। क्या कर दिया इसने? अबे ये देख ये खोल गई। एक बार खोल फिर से। अब भी आप खोलिए, बड़ी मेहनत करनी पड़ गई। ले भी जाएगा, डाउट हो रहा है। जल्दी ले, कहिए साले, बड़ा मारना मारना।
ओ 1 लीटर भर रही है 1 लीटर। ठीक है अबे यार ये सब डाउट हो रहा है मेरे को, कहीं गिरा ना दे स्कूटी। यार मेरा लौंडा है। सीधा सा तो है यार वो। उससे डिग्गी तक तो खुल नहीं थी। अबे तेल डलाने गया, कहाँ गया? 1 घंटा तो हो गया साल लेकर। हाँ तो गया। अरे भाई साहब ये तो उड़ा तो कर है। आपका का मच्छर हो रहा है कसम से। अबे तेरे को 1 घंटा हो गया, 1 घंटे के बाद आया तेल डला के यार। बहुत दूर था यार। डिग्गी खुल गई थी वहाँ। तेल हैं? यहाँ पर हो गया। अच्छा धक्का मार के लेके गया फिर। कितना डलाया तेल? तेल देखता हूँ साले। 1 लीटर। 1 लीटर डलाया। चल थैंक यू यार मेरी जान। चलें फिर? कितना तेल है? अरे हो जाएगा, घर पहुँच जाएंगे यार, बस इतना चाहिए। पहुँच जाएगी, घर पहुँच जाएगी। पता नहीं यार बिल्कुल मेरे को अरे मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। बस यार वो बीच में जो लड़कियाँ मिल गई, इसमें थोड़ा सा सालों में उन्हें लड़कों ने करा नसीब। सारा मूड खराब। चलो कोई नहीं, होता है, बहुत ही अच्छा गया आज। कभी कभी होता है। तो गाइस भाई हैप्पी भाई ने हमारी बहुत हेल्प की है। तो तेल ख़त्म हो गया था, इसी को बोला हमने यार ऑयल वगैरह पेट्रोल वगैरह ला दे करके, तो वो पेट्रोल लिया था। तो अभी चल रहे हैं। तो गाइस होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि मिलते हैं आपको, बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू।